साइकिल का ब्रेक और स्टैंड खराब हो चुका था, तो मैंने पापा से बोला कि मेरी साइकिल ठीक करवाओ। तो पापा ने बोला तेरा रोज का हो गया। तो मैंने बोला आपकी स्कूटर में भी रोज कुछ ना कुछ होते रहता है। पापा ने बोला ठीक है, मैं साइकिल से, पापा और मारिया स्कूटर से निकले। फिर हमारी रेस लगी और हम पहुंच गए साइकिल की दुकान पे। सबसे पहले साइकिल वाले ने स्टैंड को अपने पाने से अच्छी तरह से टाइट कर दिया। उसके बाद पिछली ब्रेक का पुराना तार निकाल के नया तार लगा दिया। तार लगा के ब्रेक को अच्छे से सेट कर दिया और अगले टायर के ब्रेक को भी अच्छे से टाइट कर दिया। फिर